हेलो दोस्तों, मैं हूं निशान। आप देख रहे हैं मेरा चैनल गेमेंट्रिक्स। इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि कैसे आप जो अमेजिंग रिंगटोन्स होते हैं वो डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे आईफोन 6 का हो जाए या फिर सैमसंग या फिर एमआई रिमिक्स। बहुत सारे रिंगटोन्स होते हैं जो बहुत ही अच्छे लगते हैं सुनने में। तो आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं मैं इसको आप इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो आप इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। ये प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। सॉरी, ये बंगाली में था। जेज। तो ये है वो एप्लीकेशन। आप देख सकते हैं इसका जो डाउनलोड्स है वो 100 मिलियंस है, यानी कि बहुत सारे डाउनलोड्स हैं एंड रिव्यू भी बहुत अच्छे हैं। ये अभी अपडेट में है तो मैं इसको बाद में करता हूँ। अभी मैं इसको ओपन करता हूँ। अभी ये ओपन हो रहा है। यहाँ से आप जो रिंगटोन्स ऑप्शन है इसमें सिलेक्ट कर लीजिए। अब इस पर चले जाइए एंड देन यहाँ पर आपको बहुत सारे सॉन्ग्स का जो रिंगटोन्स है वो सुनने मिलेगा। बहुत सारे रिमिक्स है। मैं आपको आईफोन 6 का जो रिंगटोन है वो डाउनलोड करके सुना था और ये डाउनलोड हो चुका है। अभी मैं इसको ओपन करता हूँ। यह है वो एप्लीकेशन का फोल्डर जो मेरे फाइल मैनेजर में है। यहाँ पर मैं बहुत सारे रिंगटोन डाउनलोड कर चुका हूँ और यह है वो आईफोन 6 का रिंगटोन। मैं इसको सुना नहीं सकता क्योंकि शायद कॉपीराइट स्ट्राइक आ सकता है, इसलिए आप इसको डाउनलोड कर लीजिए। मैं इसको और ये था वो रिंगटोन। आप सुन सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे रिंगटोन अच्छे मिल जाते हैं, तो आप इसको डाउनलोड कर लीजिए। अगर वीडियो को पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पर। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। गुड बाय।